नमस्ते गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मु नीलाचल परिडा ओडिशा पोल्ट्री फार्म चैनल आउ गोटे अध्याय को आपको स्वागत। आज आम कथा जे थर्ड वीक रे चिक्स कौन कौन मेंटेनेंस आउ कौन मेडिसिन रिक्वायरमेंट रोचे विशेष करके वीडियो आम कथा बार्डर साइज वेरिएशन शिफ्टिंग फीड इनटेक वाटर इनटेक इकोलाइर ट्रीटमेंट सीआरडी ट्रीटमेंट एंड वेट लॉस रु केमती आम बार्ड को बचाई पार बहुत गुड़े इंपोर्टेंट टॉपिक को आम वीडियो भितर कवर करने जाऊँ वीडियो को लास्ट जाए देखूँ लास्ट में मुझे एमती किसी टिप्स देवी जो थे आम जापर जे कौन कले आम फार्म रे बहुत बढ़िया बेनिफिट नहीं पार आ पूरा फ्लॉग रे केमती आम कम टेंशन कम हेडेक रे केमती आम फ्लॉग को मैनेज कर दे पारे वीडियो रे आम संपूर्ण जानकारी नवा या पूर्व आम ऑलरेडी प्रथम सप्ताह कौन कौन मेडिसिन रिक्वायरमेंट आ कौन ट्रीटमेंट तापर आम वीडियो बन सारी एवं द्वितीय सप्ताह कौन कौन बार्डर टेक केयर और मेडिसिन रिक्वायरमेंट रोचे तापर ऑलरेडी आम दुईटा वीडियो बन सारी चलते बर्तमान वीडियो आम कथा जे थर्ड वीक रे कौन कौन रिक्वायरमेंट रोचे मान गोटे बहुत सुंदर जिनस जानकारी दे दीजिए कुकुड़ा सेमती कौन से फिक्स मेडिसिन चार्ट ना सी तो भेरी करे सिचुएशन टू सिचुएशन आ बार्डर कंडीशन केमती कौन अच्छा बार्डर जब हेल्थ कंडीशन बहुत बढ़िया अच्छा नॉर्मल मेडिसिन जदि किसी कॉम्प्लिकेशन आसे जदि किसी डिजीज आसे ताले हमको मेडिसिन ट्रीटमेंट तरीका कौन ना कौटे बदल पड़ू कौन से फिक्स चार्ट उपर कुकुड़ा फार्म मैनेज हुए ना चलते प्रथम पॉइंट उपर आम कथा जे बार्ड प्रायतः थर्ड वीक बेलू 400 ରୁ 900 ग्राम भितर एवरेज आसती ए वेरिएशन आउ ए पीरियड रे कुकुड़ार आम प्री एंड पोस्ट दुईट जाक डिजीज उपर ध्यान रखा पड़ो कौन कुकुड़ारे डिजीज होता तार सल्यूशन आउ कौन डिजीज हबार अच्छी तापर भी आमको जानकारी रखी तार सल्यूशन उपर आम कथा कारण कौन या पर जो सप्ताह आस 4th 5th एंड 6th वीक ये आमको केवल बॉडी वेट गेन करार अच्छे जदि आप सबुरे ट्रीटमेंट पछरे दौड़ुंट बॉडी वेट गेन कर कौन ना कौटे से फ्लॉग प्रचुर लाभ नहीं पारे ताले कथा नंबर 1 पॉइंट उपर जे बार्डर साइज वेरिएशन हुए कहीं कौट ना कौटे ब्रूडिंग रे आमर टेम्परेचर मैनेजमेंट बा मल्टीविटामिन ट्रीटमेंट रे जदि किसी प्रॉब्लम रही जाए बार्डर वेरिएशन तैयारी हुए से वेरिएशन को आम जब समय थाणु एवरेज मेंटेन न कर कौन हम ना आम जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बाहर करथिबा जो एवरेज बॉडी वेट बाहर करथिबा लिफ्टिंग समय साइज रे गोटे बहुत बड़ गैप पड़ी आसे या सल्यूशन कौन सल्यूशन यहाँ जे आपको प्रथम सेग्रीगेशन करा पड़े माने जहाँ वेरिएशन अच्छा सान कुकुड़ा और बड़ कुकुड़ा सब जो साइज हिसाब से आपको बाछीदेवा पड़ो बाछिला पर ही आम तार ट्रीटमेंट करें ट्रीटमेंट विषय कथा ट्रीटमेंट कौन ना आम मिनप्रो एक्सपी और हापावेल पी ए दुटा मेडिसिन को यूज करके आम बॉडी वेट को आउ थे पुणी गोटे स्टैंडर्ड बॉडी वेट रे मेंटेन कर यार डोजेस या प्रथम 3 दिन कंटिन्यू दिंतु डोज रो30 ml देन गोटे दिन गैप तापर पुणी 3 दिन आपको लगातार देवा पड़ो 30 ml डोज रे या द्वारा कौन हम देखिए आप गोटे सप्ताह पर कौट ना कौटे जो कुकुड़ा को आम बाछिकी रखिंट से कुकुड़ा आमर अलग थी बड़ कुकुड़ा सहित बॉडी वेट गोटे प्रकार हो ए मेडिसिन रे विशेषकर सेलुलियम मात्रा बहुत बढ़िया रोचे आ मल्टीपल विटामिन्स रो कॉम्बिनेशन बार्ड को बढ़िबार बहुत जल्दी वेट आनिबारे साहाय्य करे एवं चलते कथा 2 नंबर पॉइंट उपर जो आमर रोचे बार्ड शिफ्टिंग जो मान मल्टीपल फार्म 3टा 4टा फार्म अच्छी आ गोटे फार्म रे बोर्डिंग करते से बार्ड शिफ्टिंग करार ये हूँ ठीक टाइम मोर या बहुत बढ़िया अनुभूति कारण मु ऑलरेडी 4टा फार्म को मैनेज करी और आम गोटे फार्म ही ब्रोडिंग पकाऊ जिते आम बार्ड को गोटे फार्म को शिफ्ट कर छुआ बुड़ा को कौन ना कौटे अधिक अधिक स्ट्रेस आसे ए स्ट्रेस पर दिन रू 2 दिन जाए बार्ड मान फीड इनटेक कमी जाए एक्टिविटी कमी जाए या द्वारा भी वेट लॉस हुए यार सल्यूशन बोली मु सब बार्ड शिफ्टिंग पूर्व स्ट्रेस बेल यूज करे भेंकिस स्ट्रेस बेल बहुत बढ़िया मेडिसिन या भी आप 30 ରୁ 35 ml प्रति 1000 चिक्स को यूज करें स्ट्रेस बेल ये आपण को बार्ड को देखिए शिफ्टिंग पर भी बार्ड कर एक्टिविटी सेमती बार्ड जमा स्ट्रेस देह जमा फील ही हेनी बार्ड एकदम फुर्ती रे चलाबुला करेंगे या द्वारा कौन हम ना बॉडी वेट लॉस हबार कौन संभावना रही एवं चलते आम 3 नंबर पॉइंट उपर कथा आमको थर्ड वीक रे सब गुड़ा जिनस को प्रॉपर्ली लेजर मेंटेन करा पड़ो सब जिन पुंखानुपुंख भाव देखा पड़ो कौन ना कौटे बार्डर किसी इंटरनल प्रॉब्लम बा मैनेजमेंट प्रॉब्लम जो बार्ड फीड इनटेक भी कमे दिखती आपण जदि खाता हिसाब से फीड इनटेक कमुची ताले से क्षेत्र में आप सल्कोपेरल पी यूज करेंगे सल्कोपेरल पी यूज करने द्वारा देखिए आप विदिन 24 आवर 24 घंटा पर बार्डर फीड इनटेक बहुत मात्रा बढ़ी एबे देखिए आम 4 नंबर प्रॉब्लम तृतीय सप्ताह कौन ना कौटे किसी बार्डर वाटर इनटेक कमी जाए आम आगु ऑलरेडी कथा जे आम जहाँ दाना कंजप्शन कर तार 2 गुणा जदि बार्ड पानी पीऊनी कौन ना कौटे वाटर इनटेक कमीगला आम यार साइन जापर
आ से क्षेत्र में आमको कौन करा पड़ो ना प्रथम प्राइमरी सल्यूशन है आम टाँकी में किसी मात्रा प्रति 1000 लिटर गोटे केजी लेखाएं सल्ट यूज कर जदि ये भी आपंकर प्रोब्लेम सल्यूशन होनी तो क्षेत्र में आपको गाउट गार्ड यूज करा पड़ो कहीं ये हूँ सिम्पटम भविष्य में कुकुड़ा को गाउट हबार संभावना अच्छी। एबे चलते आउ गोटे जिनस आम ध्यान रख नेक्स्ट पॉइंट है बार्डर फिजिकल कंस्ट्रक्शन उपर आम ध्यान देवा कुकुड़ांकर गोड़र साइज कौन अच्छी जदि कुकुड़ार गोड़र साइज बहुत सरू अच्छी आपण आउ किछि एक्स्ट्रा कैल्शियम आपण थर्ड वीक रे चलै पारे कहीं या पर रैपिड बार्ड ग्रोथ नवा आरंभ करियो बॉडी वेट गेन करी आरंभ करियो जमिति बॉडी वेट बॉडी जीव जदि तार लेग बहुत सरू हो जाइछि ताले बार्ड बसी पड़िबो आ बार्ड हैंडिकैप्ड बहुत मात्रा रे बाहरिबार संभावना अछि ए दृष्टि आपन रिक्वायरमेंट हिसाब से आप कैल्शियम भी चलै पारे। एबे चलते आम 7 नंबर पॉइंट उपर कथा बा प्री डिजीज कौन कुकुड़ा देहरे डिजीज आसबार संभावना अच्छी आपण फार्म में जब रेगुलर इकोलाई रोथो तापाई ट्रिटमेंट आपको थर्ड वीक करा पड़ो जदि आपण फार्म में रेगुलर सीआईडी रोथो बड़ कुकुड़ा जमी 21-22 दिन रही ठंडा आरंभ हो सैडे भी आपको वर्तमान ही ट्रिटमेंट आरंभ करा पड़ो ट्रिटमेंट कौन इकोलाई बोली आम कलिस भी यूज कर आउ जदि आपंकर बाड़ को ठंडा आसो से कलिस भी सहित रस्टिकल एल को भी व्यवहार करा पड़ो कम से कम 3 दिन मैक्सिमम 5 दिन जाए आम व्यवहार करिया या द्वारा कौन हम ना भविष्य में जो आम बाड़ को डिजीज आसता से डिजीज को आम वर्तमान ही मूलपोच कर दे पारिबा जदि आम ए टाइप स्ट्रंग स्टेप नौना ताहले आमर जो नेक्स्ट चतुर्थ पंचम षष्ठ सप्ताह आसुची से आम बॉडी वेट नबा ना से आम डिजीज सहित फाइट करवा देखो जदि आपन को 4th सप्ताह कि 5th सप्ताह कौन सी डिजीज आम डिजीज क्योर कर गोटे सप्ताह पड़ोची देन आम ट्रिटमेंट करी ग्रोथ प्रमोटर लगे बेलू आम टाइम हो जाए बाड़ लिफ्टिंग हो जाए कौन ना कौटे फार्मर प्रॉपर बॉडी वेट नहीं पारे यही गोटे बहुत बढ़िया क्वेश्चन तैयारी आसुचे कौन प्रकृति में डिजीज आम फार्म में बहुत बड़ा लॉस दिए ना मोर्टालिटी बहुत बड़ा लॉस दिए चलतु ए जिनस को आम आर सेकेंड स्टेज आलोचना करवा जब बाड़ को डिजीज है कौन ना कौटे बॉडी वेट लॉस हम बॉडी वेट लॉस हेल्ले बहुत मात्रा लॉस हुए ना जदि आम डिजीज होकर बाड़ मोर्टालिटी दिगो गला रेगुलर मोर्टालिटी रहा बहुत गुड़े मिनिमम 10% 15% 20% जाए मोर्टालिटी होगला से क्षेत्र में लॉस दब या बोले गोटे डेडिकेटेड वीडियो आम नेक्स्ट नहीं आसवा जो थी आम देखा बॉडी वेट VS मोर्टालिटी कौन फार्मर को बहुत बड़ा लॉस हो थर्ड वीक सबुठ जरूरी मेडिसिन विषय चलते एवं कथा जावा तृतीय सप्ताह को आम कौन ना कौटे लिवर टनिक आरंभ करा पड़े लिवर टनिक को केमी देवा प्रति अल्टरनेटिव डे आप लिवर टनिक देवा आरंभ करूँ लिवर टनिक डोजेज सब 30 ml आरंभ करूँ 30 35 40 45 एंड 50 ml 50 ml फाइनल 50 ml रु आमको अधिक दवा डोज आवश्यक ना धीरे धीरे आप बढ़ातु अल्टरनेट डे जब आज देले काली कौन लिवर टनिक देवे ता परदिन देवे कहीं लिवर टनिक आवश्यक ये पड़ुचे मुझे आपको आगुरी कही आमको बार्डर इंटरनाल ऑर्गन सब गुड़ा स्ट्रंग करदेवार अच्छी जदि स्ट्रंग कर दौर आम एडुकेट बॉडी वेट नहीं पार ये थी संपूर्ण वीडियो जो आम कथा थर्ड वीक कुकुड़ार कौन कौन ट्रिटमेंट आउ कौन कौन केयर टेकिंग नहीं पार जदि ये सब स्टेप को आम फॉलो कर जानी जड़े फार्मर बहुत बढ़िया प्रॉफिट नहीं पार कुकुड़ा बिजनेस रे सेमती कौन सी रॉकेट साइंस मुझे शिखा दरकार नहीं जस्ट कॉमन नॉलेज आ छोट छोट जिनस को जी प्रॉपर तरीके कर दे पाला सी बहुत बढ़िया प्रॉफिट नहीं पार वीडियो को लास्ट जाए देखिथार चैनल को एत सुंदर भल पाई समस्त को विशेष धन्यवाद।